नमस्कार दोस्तों, फोल्डेड हैंड्स। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम की, जुकाम और खांसी, कोल्ड और कॉफ। मौसम बदलते ही ये दिक्कत लगभग हर घर में देखने को मिलती है। कभी हल्की ठंड लगने से, कभी धूल मिट्टी से, तो कभी कमजोर इम्यूनिटी की वजह से हमें खांसी जुकाम पकड़ लेता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इसके लिए कई सारे ऐसे घर के नुस्खे, होम रेमेडीज हैं जो बिना किसी साइड इफेक्ट के आसानी से घर पर अपनाए जा सकते हैं। जड़ी बूटी। पहला नुस्खा, अदरक और शहद। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। आप 1 चम्मच अदरक का रस निकालकर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाइए और दिन में 2 से 3 बार लीजिए। ये गले की खराश कम करता है और खांसी को शांत करता है। जड़ी बूटी। दूसरा नुस्खा, हल्दी वाला दूध। हल्दी अपने आप में एक पावरफुल एंटीबायोटिक है। रात को सोने से पहले गुनगुने दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर पीजिए। इससे न केवल खांसी जुकाम से राहत मिलती है बल्कि आपकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होती है। जड़ी बूटी। तीसरा नुस्खा, काढ़ा, हर्बल डिकॉक्शन। काढ़ा बनाना सबसे इफेक्टिव तरीका है। इसके लिए आप पानी में तुलसी के पत्ते, अदरक, काली मिर्च, दालचीनी और लौंग डालकर उबाल लीजिए। जब पानी आधा रह जाए तो इसमें थोड़ा शहद मिलाकर गर्मा गर्म पीजिए। ये गले की खराश, बलगम और ठंड दोनों से आराम दिलाता है। चौथा नुस्खा, भाप लेना। गर्म पानी की भाप लेना भी जुकाम में बहुत फायदेमंद है। अगर पानी में थोड़ा अजवाइन या पुदीने का तेल डाल ले तो और भी अच्छा असर होता है। यह नाक बंद होने की समस्या को तुरंत खोल देता है। पांचवा नुस्खा, नमक वाले गुनगुने पानी से गरारे। गले की खराश और सूजन को दूर करने के लिए गुनगुने पानी में 1 चुटकी नमक डालकर दिन में 2-3 बार गरारे करें। इससे गले में आराम मिलेगा और बैक्टीरिया भी मर जाएंगे। अगर ये प्रॉब्लम ज़्यादा दिनों तक बनी रहती है या बहुत तेज बुखार आता है तो डॉक्टर की सलाह लेना जरूरी है। तो दोस्तों, ये थे कुछ सिंपल और इफेक्टिव घर के नुस्खे जुकाम और खांसी के लिए। अगर ये रेमेडीज आपको हेल्पफुल लगी हों तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ टिप्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।